हेलो दोस्तों, मैं हूं दिनेश क्यूवरा। न्यूज़ टाइम में आपका स्वागत है। नेपाल के सिलसिले में एक और खबर। इंडियन आर्मी ने नेपाल की आर्मी को 10 आईसीयू के वेंटिलेटर्स आज गिफ्ट किए और ये काठमांडू के अंदर खासतौर से जो भारत के राजदूत हैं विनय मोहन कवात्रा, उन्होंने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल पूरन चंद्रा को ये 10 स्पेशलाइज्ड आईसीयू के वेंटिलेटर्स हैंडओवर किए। इंसिडेंटली नेपाल के जनरल को भारत में भी ऑनररी जनरल ऑफ इंडियन आर्मी के रूप में गिना जाता है, इसलिए उनको बहुत रिस्पेक्ट दिया जाता है। और ये वेंटिलेटर्स जो भारत ने दिए हैं वो बहुत ब्रॉड रेंज ऑफ एप्लीकेशन वाले हैं, जिनको इंटेंसिव केयर यूनिट में और मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल्स में, डेडिकेटेड आईसीयूज़ के अंदर, इवन पोर्टेबल जो अगर उसको ज़रूरत पड़े उसके अंदर भी। तो ये कहीं ना कहीं देखा जाए तो ये वहाँ पर अभी जब कोविड का खतरा बना हुआ है तो वहाँ पर ये ज़रूर काम आएंगे। और आर्मी के हॉस्पिटल्स में क्योंकि काफ़ी प्रिपरेशंस अच्छी रहती हैं, लोगों का भी विश्वास रहता है, और जो आर्मी ऑफिसर्स हैं वो कभी बीमार पड़ जाए तो उनको ठीक करने के लिए तो ये वेंटिलेटर्स हमेशा काम आते हैं। और इंडियन आर्मी का रिकॉर्ड रहा है कि वो हमेशा से नेपाल आर्मी को एक ब्रदर आर्मी समझ के सपोर्ट करती आई है, ह्यूमैनिटेरियंस असिस्टेंस देती आई है। और इसी कॉपरेशन का हिस्सा जो 10 वेंटिलेटर्स हैं जो दिए गए हैं गिफ्ट में, ये उसी सपोर्ट का एक हिस्सा है। खैर, ये बोनहोमी बनी रहे, हार्मनी बनी रहे, हम भी ये चाहेंगे। दोनों देशों के संबंध अच्छे थे, अच्छे हैं, अच्छे रहेंगे। लोगों में प्यार है, प्यार था, प्यार आगे भी बना रहेगा, यही हम चाहते हैं। इसके अलावा और कुछ भी नहीं चाहिए। शुक्रिया आपका हमारे साथ बने रहने के लिए।